सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर रैंडम राइड। और बहुत ही रैंडम राइड है। यह मौसम देख के राइड करने का मन किया, सो राइड करते हैं। दिस इज़ माया। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। सो लेट्स गो, एक सिनेमैटिक राइड पे चलते हैं। लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो। एंड अभी हल्की फुल्की बारिश हो रही है बहुत। देखते हैं कैसा वीडियो बनता है। बस ऐसे ही रैंडम सा वीडियो बनाने का मन करा, एक रैंडम सी राइड करने का। सो लेट्स गो एंड लुक एट दिस व्यू। क्या प्यारा व्यू दिख रहा है अभी पहाड़ों का। क्या ग्रीनरी है यार, जस्ट अमेजिंग। और ऐसे रास्ते हो, इस तरीके का मौसम हो यार, एक अपनी फेवरेट बाइक हो, और क्या चाहिए यार किसी को इससे ज़्यादा। और बारिश के बाद देखो पहाड़ों का मौसम क्या प्यारा हो जाता है यार। एकदम जो बोलते हैं ना, एकदम सीनिक व्यूज़ वो अभी दिख रहे हैं। देखो क्या प्यारे व्यूज़ दिख रहे हैं अभी। और इस रोड से कभी मन नहीं भरता यार। मैं कितने बार भी इस रोड पे आ जाऊँ ना अगर, तो मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि पहली बार आ रहा हूँ मैं इस रोड पे। ऊपर के व्यूज़ देखो यार भाई साहब, क्या व्यूज़ है भाई ये। बहुत ही खूबसूरत व्यूज़। और वो देखो पहाड़ों पे क्या अच्छा अच्छा छोटा सा कोहरा कोहरा लगा हुआ हर जगह, कितना प्यारा दिख रहा। और पूरी ग्रीनरी देखो, पूरा हरा भरा है सब जगह चारों तरफ भाई। दिस इज व्यू यार। और नीचे प्यारी अलकनंदा नदी बह रही है अभी, बहुत ही उफान पर है। ये देखो पूरी ग्रीनरी, हाय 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 हाय। और कई लोग इस गाड़ी के माइलेज के बारे में पूछ रहे थे कि ये माइलेज कितना देती है हिल्स पे। तो माइलेज की बात करूँ तो यार, हिल्स पे जो यहाँ पहाड़ों पे मुझे मिलता है वो 35 से 40 के बीच में मिलता है, मोस्टली 35 से 38 के बीच में। और क्योंकि लगातार गियर शिफ्टिंग होती है, एक कांस्टेंट स्पीड पे अगर क्रूज करोगे तब जाके माइलेज जैसा मिलता है किसी भी बाइक में। तो जैसे हाईवेज पे तो अच्छा खासा 40 प्लस दे देती है, 40 प्लस आराम से ये माइलेज दे देती है। बट पहाड़ों पे ऐसा है कि गियर शिफ्टिंग एंड उसके बाद बात करें अगर स्पीड की, तो कम ज़्यादा करनी पड़ती है स्पीड मोड़ों पे, तो इसीलिए माइलेज ड्रॉप हो जाता है इसका। अदरवाइज़ अगर आप हाईवे पे चलाओगे, एक कांस्टेंट स्पीड पे क्रूज़ करोगे 60 70 80 जितने पे भी करना है क्रूज़, तो इतना अच्छा माइलेज देती है ये बाइक होंडा की सीबी, बहुत ही प्यारी। क्या प्यारा वेदर हो रहा है अभी। हर जगह अभी वाटरफॉल दिख रहे हैं मुझे, आपको कैमरे में दिख नहीं रहेंगे, लेकिन पहाड़ों पे हर जगह अभी वाटरफॉल है, बहुत ही प्यारा वाटरफॉल। और नीचे अलकनंदा नदी देखो भाई, कितनी उफान पे है एकदम। इतना बड़ा पानी आ रहा है ना इसमें, बहुत ज़्यादा भाई साहब, बहुत ही तेज पानी आ रहा है। एंड ये वनस्पति देखो, ये पूरी वेजिटेशन क्या बढ़िया लग रहा। हल्का सा ऑफ रोड का पैच। भाई अलकनंदा नदी के उफान पे आ रही है भाई साहब। अगर कोई इसमें अभी गलती से गिर गया ना अगर,
तो फिर कहीं नहीं मिलेगा फिर। और हल्का सा ऑफ रोड का पैच तो थोड़ी, ओह माय गॉड। भाई व्हाट अ वेदर, क्या मौसम हो रखा अभी। बेनाकुडी। और इस तरीके की राइड जब होती है ना ऐसे नेचर के बीच में, तो इट्स नॉट जस्ट राइड, एक थेरेपी है दोस्त। मेंटल थेरेपी, मेंटल पीस। प्यार करना है तो नेचर से करो, इन पेड़ पौधों से करो। प्यार करना है, इंसान तो धोखा दे देता है हर बार। भाई और इस सामने का पहाड़ देखो, इतना खूबसूरत है ना। ऐसे वाटरफॉल निकल रहे हैं उसमें, इतनी ग्रीनरी है उस पहाड़ पे। और मतलब पूरा चट्टान है, मतलब ऐसे नहीं मिट्टी होगी, सब पूरा चट्टान है उस पहाड़ पे। एंड अभी सामने का व्यू देखो, आय हाय हाय हाय। साइकिल वाले भी लगे रास्ते। और ये वाली घाटी देखो, इतनी प्यारी घाटी लगती है ना मुझे ये वाली। ये सामने जो घाटी है, इसमें अभी पानी इसमें बढ़ गया अभी, पर बहुत ही प्यारा है। भाई ऊपर देखो ना यार, भाई क्या हो रखा ऊपर, ओ भाई साहब। खूबसूरत यार। अगर आपको वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ हिट दैट सब्सक्राइब बटन। इसका कोई पैसा चार्ज नहीं होता। एंड वी हेल्प यू टू हील। ये थेरेपी देने का काम करेंगे हम आपको और भी। सो मेक श्योर यू सब्सक्राइब, और अगर वीडियो पसंद आ रहा तो लाइक कर दो, क्योंकि ऐसे व्यूज़ आपको नॉर्मल डेज में नहीं मिलेंगे हम, लेकिन हम आपको दिखाएंगे। और ऊपर वहाँ देखो यार भाई, जस्ट वाओ मैन। हेलो गाय, हेलो गाय, हे गाय, हे गाय, क्यों खड़े हो यहाँ पर? तरह एकदम स्टैचू बना हुआ ठंड से। भाई साहब लुक एट दिस व्यू। एंड रुक जाओ, मैं आपको यहाँ का जरा मौसम, जरा व्यू दिखाता हूँ यार, रुक जाओ। एंड ये देखो यार व्यू। अलकनंदा नदी पूरे अभी गुस्से में है, पूरे उफान पे है अलकनंदा नदी। और सामने इतने बड़े बड़े ट्रीज, और ये है व्यू भाई, जस्ट अनबिलीवेबल। क्या खूबसूरत लग रहा है ये जो जगह है ना, इतनी खूबसूरत लग रही है ना अभी, मैं आपको बयान नहीं कर सकता। एंड दिस इज़ माया। व्हाट अ ब्यूटी विद दिस ब्यूटीफुल नेचर। दिस इज़ द ब्यूटी। और अभी हमें काफ़ी आगे जाना है। सो एक रैंडम सी राइड, बट अ ब्यूटीफुल राइड। लेट्स गो। भाई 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 भाई, क्या मौसम बन गया आज यार ये। बस तारीफ़ करते जाओ इसे, बस कितना ही तारीफ़ करूँ, बस निहारते जाओ इस मौसम को। दैट्स इट, वही इलाज है इसका एक, कि बस देख के जरा खुश होते जाओ मन ही मन बस।
व्हाट अ वेदर। इतनी बड़ी चट्टान, वहां से भी रोड खोदी इंसानों ने। भाई साहब, बारिश तेज हो गई यार। और ये देखो यार क्या व्यू है भाई। माय गॉड, माय गुडनेस। और ये बारिश तेज हो गई है अभी, सो बस चलते रहो। और अभी ये पहाड़ इतने डेंजरस है ना, अभी इतने पत्थर गिर रहे होंगे ना अभी यहाँ से, रात को इतने पत्थर गिरते हैं यहाँ पर। तो मतलब उस साइड जाना मतलब रिस्की है। देखो कितने जमीन पे कितने पत्थर गिरे हुए, देखो सारे ऊपर से आ रखे, इतने कच्चे पत्थर हैं। और बारिश तेज हो गई है दोस्तों। सो आई डोंट नो अगर वीडियो अच्छा आ रहा होगा तो दैट्स अ प्रॉब्लम। और ये ग्रीनरी देखो भाई साहब, जस्ट वाओ। और उस सामने उस पहाड़ पे 3 वाटरफॉल है अभी भाई, कितना प्यारा वाटरफॉल हो। और सामने का देखो क्या व्यू है, कोहरा ही कोहरा पहाड़ों के बीच में, और एक प्यारी सी नदी अलकनंदा सामने से निकल रही है। बहुत ही खूबसूरत, अद्भुत दृश्य। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हिट दैट लाइक बटन। एक जस्ट रैंडम सी राइड थी, क्योंकि आपको ये मौसम दिखाना था मुझे, इसलिए मैं ये राइड करने पे आया था। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो प्लीज़ हिट दैट सब्सक्राइब बटन, वीडियो को लाइक कर दो। तो तब तक के लिए इन प्यारी वादियों में आपसे अलविदा लेते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, पीस आउट।